Assalamu alaikum. We are doing the chemistry of carbohydrates, and Luca Kahn is the introduction to the carbohydrates. The carbohydrates को introduction भी है, books ने वैसे heading भी यही दिया हुआ है. Enantiomers और the stereoisomers. These are special type of isomers in which the structure is present in two pairs, which are mirror images of each other, resulting in D and L sugars, capital D, capital L. All carbohydrates contain at least one chiral asymmetrical carbon. Asymmetric carbon, as you know, it's a carbon linked to four different atoms or groups. You can call it the chiral carbon or the asymmetric carbon, and are therefore can exist in either of two conformations as determined by the orientation of the hydroxyl group around the asymmetric carbon atom farthest from the carbonyl group. ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि carbonyl group which is aldehyde which can be aldehyde or keto group, इससे जो सबसे दूर carbon होगा हम उस पर देखेंगे कि what is the conformation of the hydroxyl group. Hydroxyl group उसके right side पे है या उसके left side पे है. The stereoisomer in which the hydroxyl group extends to the right is called the D. Glyceraldehyde from the later dextre, right, D, D for dextre, and in the later word, later it is called the right. And the stereoisomer in which the hydroxyl extends on the left is the L-glyceraldehyde from Lewis. In Latin, it is called the Lewis, and L is from Lewis. You can memorize it by from left. L is from left, and the other is the D. If it is hydroxyl group is on the left side, it is the L glyceraldehyde, and if it is on the right side, it is D glyceraldehyde. This may you can see that this is the फार्देस्ट एटम. ठीक है, ये सबसे तीन है और तीन में ये, और इस पे यू कैन सी दी हाइड्रोक्सिल ग्रुप इज ऑन दी राइट इन दी ग्लिसरेडियर. थ्री कार्बन है, अगर ये राइट पे है तो ये डी ग्लिसरेडियर, और अगर ये लेफ्ट पे है तो इट इज कॉल्ड दी एल ग्लिसरेडियर. इसी तरह जब सिक्स कार्बन में हम देखेंगे तो ये कार्बोनल ग्रुप है. ठीक है जी, और इस पे ये 1, 2, 3, 4, 5. 5 जो है फार्देस्ट है, सबसे दूर है जो के कार्बोनल ग्रुप से. तो इट मीन यू कैन सी दैट सबसे दूर जो है फार्देस्ट इट इज द कार्बन नंबर 5, और हाइड्रोक्सिल ग्रुप इज ऑन द लेफ्ट इट इज द डी, राइट इट इज द डी, एंड इफ इट इज ऑन द लेफ्ट इट इज द एल ग्लूकोज. देन व्हाट आर द रिड्यूसिंग शुगर्स. If the hydroxyl group on the anomeric carbon, when it will be cyclized, ya hemiacetyl ya hemiketal, hemiacetyl hoga aldehyde ke saath jab ye react karega, aur hemiketal jab ye keto group ke saath, ketone ke saath react karega. So there is a creation of a new asymmetric carbon atom. Pehle aap dekhen ke ye asymmetric carbon atom nahi thi, jo carbonyl ki carbon hai, lekin jab isne रिएक्ट किया तो इट आल्सो बिकम्स ए सिमिटर कार्बन एटम. तो जब ये सिमिटर कार्बन एटम बन जाएगी तो इट इज कॉल्ड द एनोमेरिक कार्बन. ऑफ ए साइक्लाइज शुगर इज नॉट लिंक्ड टू अनदर कंपाउंड बाय ए ग्लाइकोसाइड बाउंड द रिंग कैन बी ओपन. अगर ये किसी और के साथ ग्लाइकोसाइड बाउंड नहीं बना रही तो इसका मतलब है कि दिस लिंक कैन बी ओपन. तो यू कैन कॉल दैट इट इज ए रिड्यूसिंग शुगर. Sugar can act as a reducing agent
एंड इज टर्म्ड एज ए रिड्यूसिंग शुगर। इसको आपने याद रखना है क्योंकि ये यूएससी क्वेश्चन है। हाइड्रॉक्सिल ग्रुप ऑन द एनोमेरिक कार्बन ऑफ ए साइक्लाइज्ड शुगर इफ इट इज नॉट लिंक्ड टू अनदर कंपाउंड बाय ए ग्लाइकोसिड बॉन्ड द रिंग कैन बी ओपन एंड सो सच शुगर कैन बी एक्ट एज ए रिड्यूसिंग एजेंट एंड इज टर्म्ड एज ए रिड्यूसिंग शुगर। सच शुगर्स कैन रिएक्ट विद क्रोमोजेनिक एजेंट, क्रोमोजेनिक विच कैन प्रोड्यूस कलर्स, जो कलर्स बना सके। फॉर एग्जाम्पल बेनेडिक्स रिएजेंट और फेलिंग्स रिसोल्यूशन। बेनेडिक्स ये जो यूरिन में ग्लूकोज का डिटेक्शन थी, ये बेनेडिक्स से हम करते थे, अभी भी ये आपके प्रैक्टिकल में है। कॉजिंग द रिएजेंट टू बी रिड्यूस्ड एंड कलर्ड, इससे रिएजेंट रिड्यूस हो जाएगा क्योंकि ये जो रिड्यूसिंग शुगर है जो रिएजेंट के साथ एक्ट कर जाएगी और देयर विल बी कलर विल बी चेंज विद द एल्डिहाइड ग्रुप ऑफ द ए साइक्लिक शुगर बिकमिंग ऑक्सीडाइज। Only the state of oxygen in the aldehyde group determines if the sugar is reducing or non-reducing. Reducing sugar reaction involving monosaccharide. The sugar is reducing if the oxygen of the anomeric carbon, which is the carbonyl carbon, is not attached to any other structure. So glucose, galactose and fructose, these are reducing sugars, while sucrose is not a reducing sugar. Reducing, अब sucrose क्यों नहीं है? Because sucrose is a non-reducing sugar, because the monosaccharide units attach together by a glycosidic linkage between C1 of the alpha glucose and C2 of the beta fructose. Since the reducing group of the glucose and fructose are involved in glycosidic bond formation, so it is not reducing sugar. ये दोनों ग्रुप जो है ये इन्वॉल्व है बॉन्ड फॉर्मेशन में, कोई बॉन्ड नहीं है हमारे पास जिससे कोई और बॉन्ड बन सके। देन द अपॉन रिडक्शन, जब रिड्यूस ग्लूकोज की रिडक्शन पे एल्कोहल सॉर्बिटोल इज फॉर्म, इसकी क्लिनिकल सिग्निफिकेंस भी आ जाती है एग्जाम में कि ये कैटरेक्ट फॉर्मेशन जिसको सफेद मोतिया कहते हैं उसमें ये इन्वॉल्व है। अपॉन ऑक्सीडेशन, जब रिडक्शन में तो क्या होगा सॉर्बिटोल, बट इफ देयर इज ऑक्सीडेशन ग्लूकोज फॉर्म शुगर एसिड्स, तो इससे क्या बनेगा शुगर एसिड्स बन जाएंगे। ग्लूकोनिक एसिड बन सकता है विच इज एल्डोनिक एसिड, देन ग्लूकोरोनिक एसिड बन सकता है विच इज यूरोनिक एसिड, एंड देन ग्लूकैरिक एसिड बन सकता है विच इज सैक्रिक एसिड। यहां पे आप देख सकते हैं कि ग्लूकोनिक एसिड इट्स फॉर्मेशन नीड्स ऑक्सीडेशन एट कार्बन नंबर 1, अगर कार्बन नंबर 1 पे ऑक्सीडेशन हो रही है तो इट इज द ग्लूकोनिक एसिड। उसके बाद इफ द फॉर्मेशन नीड्स ऑक्सीडेशन एट कार्बन नंबर 6, अगर कार्बन नंबर 6 पे हो रही है तो देन इट इज द ग्लूक्यूरोनिक एसिड, एंड इफ फॉर्मेशन नीड्स ऑक्सीडेशन बोथ एट कार्बन नंबर 1 एंड कार्बन नंबर 6, अगर कार्बन नंबर 1 और कार्बन नंबर 6 दोनों पे ऑक्सीडेशन हो रही है तो देन इट इज द ग्लूकैरिक एसिड। ये तीनों के स्ट्रक्चर आपने याद करने हैं और ये ऑक्सीडेशन रिडक्शन पे ऑक्सीजन रिडक्शन दोनों आ जाती हैं। रिडक्शन पे सॉर्बिटोल बनेगा ग्लूकोज के, और ऑक्सीडेशन पे अगर कार्बन नंबर 1 पे हो रही है तो ग्लूकोनिक हो जाएगा, अगर कार्बन नंबर 6 पे हो रही है तो ग्लूकोरोनिक एसिड बन जाएगा, एंड इट इज द ऑक्सीडेशन बोथ एट द कार्बन नंबर 1 एंड कार्बन नंबर 6, तो इट इज द ग्लू कैरिक एसिड। देन द ग्लूकोसिडिक बॉन्ड्स, इट इज द बॉन्ड बिटवीन फॉर्म्ड बिटवीन द हाइड्रॉक्सिल ग्रुप द एनोमेरिक कार्बन, एनोमेरिक हम पढ़ चुके हैं कि व्हाट इज द एनोमेरिक, न्यूली क्रिएटेड एसिमेटिक कार्बन विद द कार्बन ऑफ द कार्बोनिल ग्रुप,
and a hydroxyl group or amino group of other compound called A-glycone. A-glycone, अगर वो non-carbohydrate होगा, which is not a carbohydrate, non-sugar है, तो it is the A-glycone. तो ये glycosidic bond दोनों के साथ बन सकता है. अगर ये carbohydrates के बनेगा, तो glycone है. अगर ये non-carb sugar के साथ बनेगा, तो A-glycone. If the group of the A-glycone is hydroxyl, अगर तो ये जो भी नॉन शुगर है उसका हाइड्रोक्सिल ग्रुप बन रहा है, देन इट इज कॉल्ड द ओ ग्लाइकोसाइड बॉन्ड. उसको हम कहेंगे ओ ग्लाइकोसाइड बॉन्ड. बट इफ द ग्रुप ऑफ ए ग्लाइकोन इज अमाइनो ग्रुप, देन इट इज द एन. सिंपल है कि अगर हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ बन रहा है तो ओ ग्लाइकोसाइड, अगर अमाइनो के साथ बन रहा है तो एन ग्लाइकोसाइड बॉन्ड हो जाएगा. देन द ज्वाइनिंग ऑफ द मोनोसैकेराइड्स, ज्वाइन किस तरह करेंगे. मोनोसैकेराइड्स कैन बी ज्वाइन टू फॉर्म डाइसैकेराइड्स, ओलिगोसैकेराइड्स एंड पॉलीसैकेराइड. जब मोनोसैकेराइड आपस में ज्वाइन करेंगे तो डाइसैकेराइड यानी दो शुगर्स बन जाएंगे, टू शुगर, ओलिगोसैकेराइड फ्रॉम 3 to 9 शुगर एंड पॉलीसैकेराइड देन मोर देन 9 शुगर. इंपॉर्टेंट डाइसैकेराइड्स, फिजियोलॉजिकली इंपॉर्टेंट डाइसैकेराइड्स बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी आपने याद रखना है. ये है लैक्टोज, विच इज फॉर्म बाय द गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज. देन द सुक्रोज, विच इज फॉर्म बाय द ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज. एंड द माल्टोज, विच इज फॉर्म बाय द ग्लूकोज एंड ग्लूकोज. इंपॉर्टेंट पॉलीसैकेराइड्स इंक्लूड ब्रांच्ड ग्लाइकोजन फ्रॉम एनिमल सोर्सेज. ग्लाइकोजन आपको पता है कि इट इज द स्टोरेज फॉर्म ऑफ द ग्लूकोज इन द एनिमल ह्यूमन बींग हम में भी. एंड द स्टार्च द सेम थिंग, इट इज स्टोरेज फॉर्म ऑफ ग्लूकोज इन द प्लांट्स. एंड अनब्रांच सेलुलोज प्लांट सोर्सेज, ईच इज ए पॉलीमर ऑफ ग्लूकोज. ये सेलुलोज का स्ट्रक्चर भी बहुत इंपॉर्टेंट है. ये ग्लूकोज का स्ट्रक्चर अल्फा 1-4 के साथ आपने इसको बनाना है. उसके साथ अक्सर आ जाता है कि हेमी सेलुलोज. तो इसमें डिफरेंस ये है कि सेलुलोज इज मेड ऑफ वेरी लॉन्ग अनब्रांच्ड फाइब्रल्स कंपाउंड्स एंड एक्सक्लूसिवली बाय द ग्लूकोज. ये सिर्फ जो सेलुलोज है ये ग्लूकोज से लॉन्ग ब्रांच बनेगी. बट हेमी सेलुलोज, इट इज अ स्मॉलर ब्रांच कार्बोहाइड्रेट विच कैन मेड ऑफ द डिफरेंट मोनोसैकेराइड. ये किसी भी मोनोसैकेराइड से, एल्डोहेक्सोज या कीटोहेक्सोज से बन सकेंगे. तो ये डिफरेंट, उसमें सिवाय ग्लूकोज के अलावा सुक्रोज भी हो सकता है, गैलेक्टोज भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. तो वो जो है ना, दैट हेमी सेल, ये 30% के करीब होता है. ये प्लांट सेल में होता है और इट इज फॉर द स्ट्रेंथनिंग ऑफ द सेल वॉल ऑफ द प्लांट्स. The bonds that link sugars are called the glycoside bonds, and these are formed by enzymes known as the glycosyl transferase. ये glycosyl यानी glucose को जो transfer करेगा glucose को के residue को, this is the enzyme called the glycosyl transferase. और इसमें nucleotide sugar such as the UDP glucose as substrate. जो UDP glucose से ये glucose लेगा, uridine diphosphate. यहाँ से ये residue लेगा और इट विल बी अटैच बाय द हेल्प ऑफ द ग्लाइकोसिल ट्रांसफिरेज. देन नेमिंग द ग्लाइकोसाइड बॉन्ड्स, इसको हम नाम किस तरह लेंगे. ग्लाइकोसाइड बॉन्ड्स बिटवीन शुगर्स आर नेम्ड अकॉर्डिंग टू द नंबर्स ऑफ द कनेक्टेड कार्बन, कि वो किस कार्बन नंबर के साथ, वो 1, 2, 3, 4, 5, 6 है ना, किसके साथ उसका बॉन्ड बन रहा है. एंड विद रिगार्ड टू द पोजिशन ऑफ द एनोमेरिक हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऑफ द शुगर, कि वेदर ये हाइड्रोक्सिल में अल्फा था या बीटा था. अल्फा बीटा हम पढ़ चुके हैं कि अल्फा में क्या होगा, कि जो हेमी एस्टर या हेमी या पायरानोज बनेगा उसमें अल्फा में हाइड्रोक्सिल ग्रुप विल बी ऑन द लोअर साइड और बीटा में हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी ऑन द अपर साइड. तो इससे हम इसको नाम देंगे, वेदर इज द अल्फा 1, अल्फा 2, बीटा 1, बीटा 2. If this anomeric hydroxyl is on the alpha configuration, the link is a alpha bond. If it is in the beta configuration,
the linkage is the beta bond. यानी दो चीजों से हमने ग्लाइकोसाइड बॉन्ड का नाम लेना है, एक तो कार्बन नंबर कौन सा है और उसके बाद उसका जो एनोमेरिक कार्बन है वेदर इट इज द अल्फा कॉन्फिगुरेशन और द बीटा कॉन्फिगुरेशन. लैक्टोज, लैक्टोज फॉर एग्जांपल इज सिंथेसाइज बाय द फॉर्मिंग ए ग्लाइकोसाइड बॉन्ड बिटवीन द कार्बन नंबर वन ऑफ बीटा ग्लैक्टोज, ये कार्बन नंबर वन ऑफ बीटा ग्लैक्टोज एंड कार्बन नंबर फोर ऑफ ग्लूकोज. The linkage is therefore lactose का जो link है that is it is the beta 1,4 glycoside bond. क्योंकि इसको हमने कहा कि beta इसकी anomeric जो configuration hydroxyl group की the glactose, it is the carbon number 1 of glactose है, ठीक है, it is the beta glactose और it is going to react with the carbon number 4 of the glucose. So it will be named as the beta 1,4 glycoside bond. Because the anomeric end of the glucose residue is not involved in the glycoside linkage, therefore the lactose remains a reducing sugar. ये क्योंकि इसका जो दूसरा end है, it is not involved in glycoside, ये किसी भी और के साथ glycoside नहीं बना रहा, तो हम ये कहेंगे कि it is the reducing sugar. Then the कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स. कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स कैन बी अटैच बाई ग्लाइकोसाइड बॉन्ड्स टू नॉन कार्बोहाइड्रेट स्ट्रक्चर. कार्बोहाइड्रेट जो है ये नॉन कार्बोहाइड्रेट के साथ अगर मिलेंगे, उनमें किन के साथ मिल सकते हैं? प्यूरिन एंड पायरिमिडीन बेसिस के साथ मिल सकते हैं, जो कि न्यूक्लिक एसिड में वी कैन सी आरएनए डीएनए. देन द एरोमेटिक कार्बन रिंग, जो हम स्टीरॉयड्स और ब्लूबीन में देख रहे हैं. Then the with the proteins, yani carbohydrates are forming glycoside bond with the proteins, steroids and purine and pyrimidine. Or protein ke jhem kahan dekhen? In the glycoprotein and proteoglycan. And then in the lipids, in the glycolipids. Then what is the N and O glycosides? Abhi pehle bhi humne padha hai. If the group on the non-carbohydrate molecule to which the sugar is, अगर non-carbohydrate के साथ है या non-sugar, A glycan के साथ है, तो if the sugar is attached to amino group, अगर तो amino group के साथ attached है, the structure is the N-glycoside and if the bond is called the N-glycoside link. But if the group is hydroxyl, the structure is O-glycoside and the bond is N-O-glycoside link. All sugar and sugar glycoside bonds are O type linkage. जो sugar to sugar है वो सारे के सारे O type है, लेकिन जो sugar to non sugars के साथ जो है वो they can be divided into N and O glycosides. अब carbohydrates के एक दफा फिर जरा revise कर लें कि aldo कौन सी और keto कौन सी है. थ्री कार्बन हमने देखा था कि थ्री कार्बन में glyceraldehyde इसका aldo sugar है और डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन इसका कीटो शुगर है. उसके बाद फिर फोर कार्बन एटम एरिथ्रोज है, ये है इसका एल्डो शुगर और एरिथ्रियोलोज इसका कीटो शुगर है. देन दी फाइव कार्बन एटम जाइलोज है इसका सॉरी एल्डो शुगर एंड जाइलोज इसका कीटो शुगर है. और उसके बाद रेबिलोज राइबोस का एंड ग्लूकोज ग्लैक्टोज एंड मैनोज हैं ये हेक्सा और एल्डो शुगर्स हैं और फ्रक्टोज जो है इससे हेक्सा कीटो शुगर. देन द फॉर्मेशन ऑफ एस्टर्स, एस्टर बॉन्ड्स किस तरह बनते हैं? द अल्कोहलिक ग्रुप्स ऑफ मोनोसैकेराइड्स मे बी एस्टेरिफाइड अल्कोहल के साथ किस तरह मिलते हैं? बाय नॉन एंजाइमेटिक और एंजाइमेटिक रिएक्शन, या एंजाइम या एंजाइम के बगैर वो रिएक्ट कर सकते हैं. एस्टरीफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स विद फॉस्फोरिक एसिड इज ए कॉमन रिएक्शन इन मेटाबॉलिज्म. मेटाबॉलिज्म में हमने जो एस्टरीफिकेशन होती है कार्बोहाइड्रेट्स की, इट इज द ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट. ये मेटाबॉलिज्म में इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्शन जो है ना, एस्टरीफिकेशन जिसको आप कह रहे हैं, एस्टरीफिकेशन, उसमें इट्स वेरी इंपॉर्टेंट.
कि ग्लाइकोलाइसिस में ग्लाइकोलाइसिस व्हाट इज द ग्लाइकोलाइसिस ग्लाइकोलाइसिस बेटे इट इज द ब्रेक डाउन ऑफ द ग्लूकोज मॉलिक्यूल ग्लाइकोलाइसिस इन द मेटाबॉलिक ब्रेक डाउन ऑफ द ग्लूकोज मॉलिक्यूल टू प्रोवाइड द एनर्जी जिसने एनर्जी प्रोवाइड करनी है अब एनर्जी सेल को देनी है और इट्स इंपॉर्टेंट दो चीजें इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ग्लाइकोलाइसिस कि ग्लूकोज शुड बी शिफ्टेड इनटू द सेल ज़्यादा सेल के अंदर जाएगा वहाँ ग्लाइकोलाइसिस साइटोसोलिक प्रोसेस है वहाँ होगा तो फिर ये एनर्जी सप्लाई करेगा ना तो इसके लिए नंबर वन इज द इंसुलिन इज रिक्वायर्ड ठीक है जी ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट टू दी अब उसके बाद सेकंड थिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट इट शुड बी रिमेन इन द सेल अगर ये जाए और बाहर आ जाए फिर दोबारा ग्लूकोज तो हाउ द ग्लूकोज प्रोसेस विल स्टार्ट तो उसके लिए फिर क्या है कि देयर इज ए फॉस्फोरिलेशन होती है ग्लूकोज की एंड यही जो हम पढ़ रहे हैं एस्टरिफिकेशन कि उसमें ग्लूकोज ये एटीपी कंज्यूम होती है एटीपी डोनेट्स द फॉस्फेट ग्रुप एटीपी इज गोइंग टू कन्वर्ट टू द एटीपी अपना फॉस्फेट ग्रुप जो एक ट्राई होता है डाई बन जाता है और फिर ये जो फॉस्फेट ग्रुप है इट इज गोइंग टू अटैच विद द ग्लूकोज कार्बन नंबर 6 ऑफ द ग्लूकोज इससे ये होता है कि इट इज नाउ इट इज अनेबल फॉर इट टू अगेन क्रॉस द सेल वॉल ठीक है ना ये अब मॉलिक्यूल भी बड़ा हो जाता है और फिर इसके बाद पोलर भी हो जाता है तो इसलिए ये इट कॉन्ट क्रॉस और इट विल रिमेन इन द सेल एंड ग्लाइकोलाइसिस प्रोसेस विल कंटिन्यू सो एटीपी डोनेट्स द फॉस्फेट मॉइटी इन एस्टर फॉर्मेशन यहाँ पे जो है जो फॉस्फेट ग्रुप है इट इज फ्रॉम द डोनेशन नहीं होती बल्कि एटीपी हमें खर्च करनी पड़ती है Then the glycosides. Glycosides are formed when the hemiacetal or hemiacetal. Hemiacetal हमने देखा था, जो कि aldehyde group के साथ carbon react कर रही थी, और hemiacetal जो कि keto group के साथ. Of the anomeric carbon, newly created carbon जो कि hemiacetal और hemi group की, of a carbohydrate reacts with a hydroxyl group of another carbohydrate, or a non-carbohydrate, या carbohydrate ग्लाइकोन या नॉन कार्बोहाइड्रेट के साथ भी अटैच मैसे मिथाइल एल्कोहल के साथ फिनॉल के साथ ग्लिसरॉल के साथ तो ये इट इज द ग्लाइकोसाइड्स विल बी फॉर्म्ड द बॉन्ड सो फॉर्म्ड इज नोन एज ग्लाइकोसिड बॉन्ड एंड द नॉन कार्बोहाइड्रेट मॉइटी व्हेन प्रेजेंट इज रेफर टू एज ए ग्लाइकोन नॉन शुगर नॉन कार्बोहाइड्रेट मॉइटी द बॉन्ड सो फॉर्म्ड इज नोन एज द ग्लाइकोसिड बॉन्ड and the non-carbohydrate moiety when present is referred to as a glycone. The monosaccharides are held together by a glycoside bond to result in the disaccharides, oligosaccharides or polysaccharides. Then the nomenclature of glycoside bond is based on the linkage, हम पहले भी पढ़ चुके हैं, दोबारा रिवाइज कर लेते हैं, on the linkages between the carbon atoms and the status of the anomeric carbon pe alpha or beta ka kya status hai anomeric carbon the newly created asymmetric carbon pehle carbon number 1 jo carbonyl group thi uske sath char different atom link nahi ya group link nahi kar rahe the lekin jab isne dusre carbon ke sath react kiya to 4 different groups link karne shuru ho gaye it means that there is a creation of another asymmetric carbon जिसको हम कहेंगे एनोमेरिक कार्बन इस एनोमेरिक कार्बन पे हमने देखना है कि अल्फा जो है हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो है वो कार्बन नंबर 1 पे जो एनोमेरिक कार्बन है ये ऑन द लोअर साइड ऑफ ये है उसके पायरानोज के या फिरोनोज के या अपर साइड पे है इफ इट इज ऑन द लोअर साइड तो ये क्या होगा इट इज द अल्फा कार्बन और अगर ये हाइड्रोक्सिल अपर साइड के हो तो इट इज द बीटा hydroxyl group is lower side and beta the hydroxyl group is on the upper side for instance lactose which is formed by a bond between the carbon number 1 of b galactose lactose kis tarah ban raha hai carbon number 1 of beta galactose and carbon number 4 of glucose is named isko hum kya kahenge beta 1 4 glycoside link देन दी ग्लूकोवेलिन ये इसमें जो ग्लाइकोसाइड्स हैं इसमें कार्डियक ग्लाइकोसाइड खासतौर पर बहुत इंपॉर्टेंट है बाहर ग्लूकोवेलिन
Well, in D-glucoside is a natural substance that impart vanilla flavor. ये इतना ज्यादा important नहीं है, बहरहाल ये ग्लाइकोसाइड है. लेकिन the most important ग्लाइकोसाइड जो कि बहुत दफा एग्जाम में आ चुका है, कार्डियक ग्लाइकोसाइड, स्टेरॉयडल ग्लाइकोसाइड्स, इसमें डिजॉक्सिन एंड डिजिटॉक्सिन, डिजिटेलस जो हम हार्ट अटैक में या हार्ट फेलियर में ये दी जाती है, उसी तरह का सिनेरियो बनता है. ए पेशेंट इज गिव हार्ट हार्ट हो गया, हार्ट फेलियर में जा रहा है, तो उसको एक कार्डियक ग्लाइकोसाइड दिया जाए, तो कौन सा कार्डियक ग्लाइकोसाइड है, तो वो दैट इज द कार्डियक ग्लाइकोसाइड. एंड वो कौन सा है, इट इज डिजिटल डिजॉक्सिन डिजिटॉक्सिन कंटेन द ए ग्लाइकोन स्टीरॉयड, इसमें स्टीरॉयड एज ए ग्लाइकोन होगा, एंड दे स्टिमुलेट दे विल स्टिमुलेट द मसल कॉन्ट्रैक्शन. ये कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स है, स्टीरॉयड इसमें ए ग्लाइकोन है, और इसमें डिजॉक्सिन और डिजिटॉक्सिन जो है ये मसल कॉन्ट्रैक्शन में को स्टिमुलेट करते हैं. उसके बाद स्ट्रेप्टोमाइसिन इज वेरी इंपॉर्टेंट एंटीबायोटिक. सबसे पहले जो टीबी के लिए हुई तो इसलिए स्ट्रेप्टोमाइसिन ही थी, अब तो खैर और बहुत सी दवाइयां आ गई. इट इज एन एंटीबायोटिक यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ ट्यूबरकुलोसिस इज ए ग्लाइकोसाइड. ये भी ट्यूबरकुलोसिस में अभी भी वैसे यूज होती है, लेकिन अब कम होती है. हमारा जो सबसे पहले जो ध्यान दिया था स्ट्रेप्टोमाइसिन वाज यूज, एंड इट इज ऑल्सो ए ग्लाइकोसाइड. देन यूबेन, यूबेन इनहिबिट्स द सोडियम पोटासियम एटीपेज एंड द एक्टिव ट्रांसपोर्ट ऑफ सोडियम. जब सोडियम की होगी तो उसके साथ आपको पता है ग्लूकोज को भी हो जाए डिस्टर्ब और वाटर की डिस्टर्ब हो जाती, पंप ये इसको फेल कर देगी सोडियम पोटासियम एटीपेज पंप को. थैंक यू वेरी मच. नेक्स्ट इंशाल्लाह वी विल स्टार्ट फ्रॉम द सिग्निफिकेंस ऑफ द इंपॉर्टेंट मोनोसैकेराइड. शुक्रिया.